जी आज हमारे पास है QSMK2 और दूसरी है MK3। शहबाज भाई, मैं और चाजुब्बा हम चले एंडिंग पे, देखते हैं कि हमारे पास क्या लगता है। जी हम आज चले एंडिंग पे, देखते हैं कि हमारे पास क्या लगता है। चाजुब्बा उठाने के लिए जा रहा है। देखें जी डोज स्टार्लिंग माशाल्लाह। हमारे इधर बैठे क्लियर इधर पे दिखा, वो गिर गया। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात। जी उठाने जा रहे हैं, बहुत ही प्यारा खूबसूरत कलर है। ये इन दिनों में हमारे इलाके में आते हैं, हज़ारों की तादाद में आते हैं। 10 से 15 दिन स्टे करते हैं, फिर चले जाते हैं। अभी वो उठाने जा रहा है। अल्लाह करे मिल जाए, फसल है ना, मिलता बड़ी मुश्किल से है। इधर थले रख, थले मिल गया मिल गया। लेके आ रहे हैं। गन हमारे पास एक MK2 है और एक MK3 है। और जो पैलेट हम इस्तेमाल करें वो है गैस भी पाकिस्तानी गैस भी 18 करें। ये देखें बात ठीक है। बस भाई निशाना सेट कर रहे हैं, बहुत ही खतरनाक जगह पर बैठी है। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात हुई हुई है। और दिखाते हैं आपको, माशाल्लाह बहुत ही मोटा परिंदा है। हमारे ज़ुबान में तो इसको तितर बोलते हैं, आप पता नहीं क्या बोलते हैं। ये देखें जी रोज स्टार लगे, माशाल्लाह क्या बात है। ब्लड देखें, ब्लड इसमें सुबह करें भाई। ये हमारे अंकल हैं। अभी देखें जी ब्लड देखें, माशाल्लाह चर्बी से भरे हुए हैं। जब इनके बनाएंगे फिर भी दिखाएंगे आपको इंशाल्लाह। अच्छा जी, एक गिर गई है, एक और मारे हैं। अभी शिकार बहुत है माशाल्लाह, अभी आपको दिखाते हैं। एक तो गिर गई है, एक और मार रहे हैं अभी। इस साइड पे बैठे साइड होकर, क्योंकि आगे से वो पत्ती आ रही है ना, इस साइड पे होकर वो मारे हैं। वो सामने हिल रही है माशाल्लाह, शिकार बहुत है, लेकिन हमारा थोड़ा सा कैमरा सही नहीं है। कोशिश कर रहे हैं कि अच्छी वीडियो बनाए आपके लिए, आप दोस्तों के लिए। किधर है? माशाल्लाह क्या बात है, बिल्कुल पिंक है भाई, फुल पिंक है माशाल्लाह। देखो जी नज़ारा है ज़बरदस्त। शॉट तजुर्बा।
ये ऊपर लट्टे की है, अभी भाई लेने जा रहा है। बड़ा गंदा फटा था, छोड़ लावेगा तो ले। चल चल माशाल्लाह माशाल्लाह, कितना पिंक है, कितना पिंक। चल दे, एक और बैठी है इस तरफ पे, वो मिस शॉट नहीं लगी। जूम बस कर ब्रेक। गुड शॉट। हाँ भाई बैठी बैठी मारे। मंचा मना एडे कर है। चुके नहीं। गुड, बैक मार गुड शॉट। दूसरा को मार, ट्राई बैठे नहीं। माशाल्लाह ऊपर लटक गया है। मिल गए दिखा और देखें जी माशाल्लाह राणा जी ने एक और हंड कर दिया है। देखें जी कुछ शॉट ऐसे हैं जो उनकी हम वीडियो नहीं बना रहे क्योंकि मौका नहीं मिल रहा। कम से कम इस टाइम हमने कोई 30 से 35 हिट कर लिए हैं। ये नसीब भाई हम बना रहे हैं प्रोग्राम अपना, तो ये काट रहे हैं प्याज टमाटर, तो अब पे दिखाते हैं आपको। ये डाल रहे हैं कढ़ाई में, अभी दिखाएंगे आपको ऐसा सारा कुछ। ये जी प्याज डाल दिया हमने, नमक लाया ये जी नमक तो बाद लाया थोड़ा एक की हम सीख बनाएंगे। जी हमारी कढ़ाई तैयार हो गई है। ये रोटी है हमारी, ये हमने साथ में कोक मंगाई हुई है। ठीक है, और बारिश भी आ गई है नसीब भाई। आज बारिश में कढ़ी खाने का अपना मजा होगा। क्या बात है, माशाल्लाह क्या टेस्ट है। देखो कैसे रहना जी, ये भी देख सत्य के बनी पे हैं, बंदी पे हैं। ठीक।